प्रदेश भर में आपदा प्रबंधन को लेकर गुरुवार को मॉक ड्रिल की गई, जिसके तहत बिलासपुर जिला मुख्यालय पर भी प्रशासन द्वारा सभी विभागों के साथ मिलकर ये अभ्यास किया गया। जिला प्रशासन द्वारा 5 अलग अलग जगहों पर प्राकृतिक आपदा को लेकर लोगों को बचाने के तरीके और राहत कार्यों को लेकर अभ्यास किया गया, जिनमें सरकारी स्कूल, बड़े बड़े भवन और सार्वजनिक स्थल शामिल रहे। इस दौरान होमगार्ड्स और पुलिस के जवानों ने बड़े बड़े भवनों में मुसीबत में फंसे हुए लोगों को बाहर निकाला और उन्हें एम्बुलेंस के माध्यम से अस्पताल और रेस्क्यू सेंटर पर भेजा। जिला प्रशासन के तमाम अधिकारियों व कर्मचारियों ने इस मॉक ड्रिल में भाग लिया। दिव्य हिमाचल वेब टीवी के लिए बिलासपुर से सुभाष ठाकुर की रिपोर्ट।